बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी, तो मौजू है आज का हमारा कि जानवर को चरागाह में क्यों लेकर जाना चाहिए। जानवर को चरागाह में लेके जाने का फ़ायदे बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन एक फ़ायदा ये है कि एक तो जानवर खुश हो जाता है। जब जानवर खुश हो जाता है तो वो वेट बहुत जल्दी गेन करता है। ठीक है, हमने जानवर की खुशी का भी ख्याल रखना है कि कोई चीज़ जानवर को बुरी ना लगे। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। अगर आप जानवर को मारते हैं तो जानवर खाना पीना छोड़ देगा। तो जानवर जब चरागाह में जाता है तो वहाँ पे जाकर वो जड़ी बूटी खाता है अपनी मर्ज़ी से। जो उसको पसंद होता है वो खाता है, और उसको पता होता है कि कौन सी जड़ी बूटी खाएगा तो उसका किस चीज़ का इलाज होगा। क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ती है, बहुत सी बीमारियां लड़ने के खिलाफ जो है वो ताकत पैदा होती है। और बाहर जब जाता है तो ये जानवर है जंगल का जानवर है। जब ये चलता है तो एक्सरसाइज होती है, सारी बात है, वर्जिश होगी, पट्ठे जो है मजबूत होंगे। ठीक है, पट्ठे मजबूत हो गए तो बीमारियां कम होंगी। अब हम लोग देखते हैं कि मुर्गियों का क्या हाल होता है पोल्ट्री फार्म में। वो जी हम लोगों ने 40 दिन बंद करके रखी होती हैं। ठीक है, वो अपना ही वज़न उनसे नहीं उठाया जाता, तो हम लोग सिर्फ बीमारियां खाते हैं। जो लोग परहेज़ करते हैं वो तो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन जो लोग परहेज़ नहीं करते उनको आगाह किया जाता है कि बेहतर है कि जो है वो या तो देसी की मुर्ग जानवर की तरफ आ जाए, या जो है वो मटन की तरफ आ जाएं। लेकिन वक्त की ज़रूरत भी है, ज़ाहिर बात है, अप्रोच में नहीं होता हर किसी की। अल्लाह ताला सबको जो है वो हिम्मत ताकत दे, परवरदिगार इलाही। और मैं आपको यहाँ पे बताते चलूँ कि कुत्ता और बिल्ली दो ऐसे जान, बल्कि शेर भी, बहुत से जानवर ऐसे हैं कि जो जिनको जब पेट खराब होता है तो घास खाते हैं। अब कुत्ते बिल्ली का घास से पट्ठों से क्या लेना देना, लेकिन वो खाते हैं क्योंकि उनको पता है, अल्लाह ताला ने एक ऐसी सलाहियत दी है, उनको पता है कि हमारा इलाज इसी में है, और वो खाते हैं। ठीक है, तो मैं आपसे बहुत से अपने एक्सपीरियंसेस जो है वो शेयर करूँगा कि किस तरह से मेरे फार्म पे जो है वो बीमारी आई थी, और एक ही वक्त में तकरीबन 80 जानवर जो है मेरे वो एक्सपायर हो गए थे। तो सब आपसे बिल्कुल शेयर करूँगा। अब लेकिन अभी का जो मौजू था वो था कि जानवर चरागाह में क्यों लेके जाया जाए। दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।